राम राम भाई मेरे सारे भाइयों ने। भाई आप सभी अच्छे होंगे उम्मीद करते हैं मेरे वीरों। भाई नए टायर बना लिए हैं 2 जोड़ी, तो भाई उनको अपने ब्लैक पैंथर और मेसी फॉर्मूशन में लगाएंगे। अगले टायर भाई 4-4 लाइन के। आपने वीडियो में देखा होगा कि हमने ब्लैक पैंथर के लिए टायर बनाए थे, और आज हमने शॉर्ट वीडियो डाली नहीं है क्योंकि भाई व्यूज़ नहीं आ रहे ज़्यादा, तो देखते हो डालेंगे इसके बाद यही वीडियो टायर की बना के। तो चलो पहले अब टायर लगाते हैं ट्रैक्टर में, उसके बाद दिखाएंगे आपको। तो ये रहे अपने ट्रैक्टर 4। इस ट्रैक्टर में लगाएंगे लाइट, टायर अगले, और इसमें लगाएंगे। और इसमें 3 लाइन डाल अपने स्वराज में, इसमें 4 लगाएंगे। इसमें स्वराज होके पुराने ब्लैक मोस्टर टैंक में स्वराज 735, स्वराज 855, मेसी फॉर्मूशन, ब्लैक पैंथर, इनके ये रहे टायर। तो रखते हैं और आपको टायर दिखाते हैं, लाएंगे जब आपको देखना। भाई बहुत सारा टायर डी वाले आगे बस। पुराने टायर एक साइड में रखेंगे, इनको खोल देते हैं। एक काम करते भाई, जो सुधीर भाई करते थे ना, एक साथ से ट्रैक्टर उठा के लगाते थे, वैसे सिस्टम करेंगे। चलो फिर करते हैं वैसे सिस्टम। कौन से ट्रैक्टर से खींचे, वैसे टाइम से बहुत टाइम से चलाएंगे, इससे खींच के देखते खींचेगा नहीं, फिर भाई दूसरे ट्रैक्टर को लगाएंगे। ये रही। तो भाई इसको पहले खड़ा करते हैं, मिलते हैं आपको उसके बाद। तो भाई ट्रैक्टर को खड़ा करते हैं हम, इसके पीछे लगा दिया स्वराज 735 हमने। तो चलो इसको आगे करते हैं ट्रैक्टर को पहले, फिर आगे से हो जाएगा, उठ जाएगा बस। तो भाई हमने ये तो आगे तो उठा दिया है, लगाते हैं भाई टायर। ये टायर है भाई ब्लैक पैंथर के। चलो लगाते हैं पहले ये। तो भाई टायर लग चुके हैं ब्लैक पैंथर आगे वाले। उतारते हैं इसको नीचे। खोलते हैं भाई जल्दी, इसको रखते हैं यहाँ। और भाई ब्लैक पैंथर को करते हैं साइड में, इन टायरों को लगाते हैं। यहाँ पे करेंगे ब्लैक पैंथर को पार्क इधर साइड पे। ब्लैक पैंथर को पार्क कर दिया है, मैं इसी को लेके आते हैं। इसकी पट्टी चलाऊंगा पहले, इसकी पट्टी उतरी हुई है। कर दिया भाई, मैं इसे इधर साइड खड़ा उठाते भाई इसको। चलो उठाते इसको। ये पलट रहा है, इतना मोटा। तो इसके टायर भाई ये रहे मेसी के, इनको निकाल के जल्दी से डालते हैं।
भाई ट्रैक्टर पीछे होता गया है, मैं से वजन कम है इसीलिए पीछे होता गया और बिल्कुल नीचे हो गया ट्रैक्टर। अब चेक करो भाई मैसी की लुक आगे की कितनी चौड़ी हो चुकी है। तो निकाल देना भाई अब भाई पीछे एक ट्रैक्टर पे ये सभी लेकर जाएंगे टायर जो हमने हिंदी है स्वराज 735 पे ले चलते हैं। जल्दी से रख दो, रुक नहीं रहे टायर। चलो चलो लेके चलते हैं उधर, तो उधर तरफ को लेके चलते हैं अपने ट्रैक्टर। 735 के ऊपर सारे टायर लाद दिए हमने पीछे। भाई गिर गए, देखो भाई स्लिम मरवाऊंगा इस पे। स्लिम मारेगा भाई तार छूट रहा है एक तो भाई 100 झटका लगेगा टायर। ब्लैक पैंथर के अगले टायरों की लुक चेक करो कितनी अच्छी आ रही है। हाँ भाई पर मैसी ना आगे से वही बड़ा लग रहा है, लग ही नहीं रहा भाई ये मैसी है क्योंकि चौड़े हो चुके भाई आगे से। तो भाई इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं यहाँ पे एंड। तो भाई मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, बाय।